एक्सेल6 जीटा है मेरे पास अभी। और यहाँ पे अगर हम देखते हैं इसका जो है इनफोटेनमेंट सिस्टम ऑन नहीं हो रहा है। यहाँ पे ये कनेक्शन जो मेन है पावर का वो तो लगा ही हुआ है और ये सिस्टम ऑन नहीं हो रहा है। इसको लगा देता हूँ यहाँ पे ऑन नहीं हो रहा है। इसको ऑडियो भी टेस्ट कर रहा हूँ, कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल पा रहा है यहाँ से। जो सिस्टम सामने दिख रहा है ये नया पीस है, हरमन से जो इंजीनियर आए हुए हैं वो लेके आए हुए हैं। और ये लगा के अभी मैं चेक कर रहा हूँ यहाँ पे हरमन का है। और यहाँ पे सिस्टम अभी भी ऑन नहीं हो रहा है। क्या रीज़न हो सकता है वो भी हमें ढूंढना है कि इस प्रॉब्लम का सलूशन क्या हो सकता है। पुराना वाला यहाँ पे रखा हुआ है सामने, और एक बार ये जो भी प्रॉब्लम आ रही है इसका सलूशन देखते हैं। कौन सा फ्यूज़ पे यहाँ पे कौन सा कलर है? ग्रीन कलर निकालना है। बार फ्यूज़ जो है ये तो अभी है, ये तो ओके रहेगा सर। हाँ सिस्टम लगाने के बाद उड़ा देगा हाँ। एम्पीयर का लगता है। ये वाला है 25 एम्पीयर का फ्यूज़ है जो बार बार ये जल जा रहा है। ये आपका यहाँ पे ये एक बार दिखाना है। ये नया वाला बॉक्स है, सिल्वर बॉक्स का सिस्टम जो मारुति से आया है चेक करने के लिए। तो इसको लगाने के बाद ये प्रॉपर्ली काम कर रहा है। अभी ये पुराना वाला ही है और इसमें प्रॉब्लम आ रही है। यूज बार बार ये जल या इसको लगाने से बार बार शॉर्ट हो रहा है है। और ये नया फ्यूज़ लगाया है एंड नया सिस्टम लगाया है तो ये आपका अभी चल रहा है प्रॉब्लम।